भाई हम आप लोगों को दिखाने जा रहे हैं दुनिया का सबसे ऊंचा पोस्ट ऑफिस, पहले पोस्ट ऑफिस जो कि हिक्किम में है, हिमाचल प्रदेश में। ये खड़े हैं, मजे ले रहे हैं हमारे अजय भाई। ऐसे नहीं, ऐसे मजा आ रहा है ऐसे। हाँ, ठंड बहुत है यहाँ। ठंड बहुत है वैसे। वो हमारी धन्नो खड़ी है। जूम कर। क्या बात है, लदी पड़ी है। तो भाई व्यू बहुत खतरनाक है। आगे आगे हमारे दिल्ली वाले लौंडे। आगे मिलते हैं हम लोग आप लोगों को, कॉमिक गांव है यहाँ का, कॉमिक में मिलते हैं।